हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। आज दोस्तों हमारे पास आ चुका है बोया का BY M1 माइक्रोफोन। ये एक लेवलियर माइक्रोफोन है। आज हम करने वाले हैं इसका अनबॉक्सिंग प्लस ऑडियो टेस्ट। और दोस्तों पहले अनबॉक्सिंग होगी, उसके बाद ऑडियो टेस्ट होगा। तो दोस्तों बने रहिए वीडियो में। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें। चलिए दोस्तों बिना किसी बकवास के वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों ये बॉक्स है इसका, इसके पीछे देखो ये डिटेल लिखी हुई है। ये क्लिप ऑन माइक जो भी है इसके अंदर है, सारा कुछ लिखा हुआ है। और ये बोया की ब्रांडिंग है, ये BY M1। और ये आप बॉक्स देख सकते हैं। और ये जो बॉक्स पे स्टिकर है दोस्तों, देखो ये उठाने के बाद में ये छुटेगा यहाँ से, तो इसमें बारकोड नज़र आएगा। इससे आप स्कैन कर सकते हैं और ओरिजिनल लोकल आपको पता चल जाएगा। ये कंपनी इसके ऊपर एक स्टिकर लगा के देती है। जो बारकोड ऊपर है ना, ये दोस्तों डुप्लीकेट बारकोड है। ये ओरिजिनल बारकोड जो है स्टिकर के नीचे है। तो दोस्तों चलिए बॉक्स ओपन करते हैं। ये बॉक्स के अंदर आप देख सकते हैं, देखो ये कैरी पाउच है। कुछ कागजात हैं जो हमारे किसी मतलब के नहीं है। ये बोया के स्टिकर हैं। ये वारंटी कार्ड है इसका। इनको रखते हैं सब दोस्तों साइड में। ये है हमारा प्यारा दुलारा बोया का BY M1 माइक। दोस्तों आप जो आवाज़ सुन रहे हैं ये मेरे फ़ोन के माइक्रोफोन से आ रही है। ये दोस्तों आप देख सकते हैं, ये कंडेंसर है इसका, इसके अंदर ये सेल लगता है। और ये ऑन ऑफ स्विच इधर नीचे रखेंगे तो इसको ये फ़ोन मोड पर चलाया जाएगा। और ऊपर कैमरा पे ये आप देख सकते हैं 20 फीट की ये वायर है। वायर की क्वालिटी काफ़ी ठीक ठाक है, बढ़िया है। और इसके साथ है एक पाउच। पाउच के अंदर है एक ये क्लिप और ये एक्स्ट्रा माइक प्लस एक सेल, बैटरी और एक विंडशील्ड। दोस्तों ये इसके अंदर जो भी सामान है ये है दोस्तों, आप देख सकते हैं। तो अब जो आपको आवाज़ सुनाई देगी वो बोया के माइक से सुनाई देगी। तो आप कमेंट करके बताना मुझे, और आप जज करके बताना कि आपको आवाज़ कैसी लगी। दोस्तों आप जो आवाज़ सुन रहे हैं आप, ये बोया के माइक्रोफोन से आ रही है। और आप देख सकते हैं कैसी क्वालिटी आ रही है। मैं तो सुन नहीं पा रहा हूँ, मैं इसको वीडियो को पुश करके बाद में सुनूंगा। तो आप बता सकते हैं कैसी क्वालिटी आ रही है। एक बार मैं आपको इसका जैक निकाल के सुना देता हूँ, फ़ोन की आवाज़, और फिर दोबारा से माइक की आवाज़ सुनाऊँगा। तो आप इसमें डिसाइड कर लेना। तो दोस्तों अभी जो आवाज़ आ रही है मेरे फ़ोन के माइक्रोफोन से आ रही है। और अब आवाज़ में आप फ़र्क देख सकते हैं। और मैं दोबारा इसका जो माइक है, जैक है, दोबारा इनपुट करता हूँ। तो दोस्तों अब आप सुन सकते हैं कैसी आवाज़ आ रही है। और आवाज़ में आपको फ़र्क महसूस हो रहा होगा। मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो ज़रूर अच्छी लगी होगी। और आपकी ज़रा सी भी हेल्प हुई है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। और दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए